अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू रूफटॉप गोट फार्मिंग। और क्या हाल है सबका? ठीक ठाक है। लें जी, ईद से एक दिन पहले की वीडियो है, ठीक है जी। तो ये छोटी पट, अगर आपको याद हो, काली डब्बी बकरी थी मेरी, ये उसकी पट है, चराई पे दी हुई थी, ये वापस लेके आया हूँ इस बकरी के लिए, ताकि इसके साथ कोई कंपनी रहे। कल इंशाल्लाह या परसों इसको कुर्बान कर देना है। तो इसको कोशिश तो बड़ी की कि ये क्रॉस हो जाए, इंजेक्शन वगैरह भी लगवाए, सारा कुछ किया, ठीक है। बकरे के पास भी छोड़ी रखी, लेकिन ये जो है ना क्रॉस नहीं हुई। तो अब जो है ना हमने इसका फैसला किया था कि इसको हम कुर्बानी पे लगा दें। इनको जो मैं रूटीन में इनको दे रहा था खाना, उस पर भी मैं इंशाल्लाह वीडियो बनाऊंगा। तो पहली दफ़ा इतने सालों में जो है ना TMR से मुझे कह लें कि मुसलसल जानवर TMR खा रहा है। पहली दफ़ा ये रिज़ल्ट मुझे मिला। नहीं तो मेरे पास अक्सर ये होता था कि जानवर TMR खाना छोड़ देता था बिल्कुल। तो इनसे अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि ये TMR अभी खा रही हैं। उसके साथ और क्या चीज़ें मैं डालता हूँ, क्या रूटीन रखी हुई है, इस पर इंशाल्लाह एक नई वीडियो बनाऊँगा मैं। तो इस वीडियो में बस आप लोगों को इसको अपडेट देनी थी, कह लें कि ये इसकी आखिरी वीडियो है इस बकरी की। तो ये माशाल्लाह से अल्ट्रासाउंड करवाया इसका, बल्कि दोनों का अल्ट्रासाउंड करवाया था। इससे भी शक निकाल लिया मैंने कि कहीं गलती से हम कुर्बान कर दें और ये कहीं क्रॉस हुई हो पहले से। तो खाली है। और ये बकरी जो है माशाल्लाह से 3.5 महीने के करीब गब्बन है। तो अल्लाह खैर रखे, सोएगी तो वो भी इंशाल्लाह आप लोगों को दिखाएंगे। ये जो छोटी बकरी है, ये फरवरी में या मार्च के शुरू में पैदा हुई थी पिछले साल। मतलब इस साल ये कम अज़ कम भी जो है 14-15 साल की हो चुकी हुई है, लेकिन इसने अभी तक जो है ना दोंद के दांत नहीं निकाले। अभी तक ये खीरी दांतों के साथ ही है, दूसरे दांतों के साथ। ये देखें जी, इसको क्या हाल कर लिया इसने अपना, वो पेंट के साथ रगड़ के। तो तार भी डाली है, अब ये डरेगी। इस तार को हम कर देते हैं। हाँ जी, गर्मी बहुत है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जानवर ठीक हैं। ये डिस्टर्ब हुई थी थोड़ा सा, उसकी वजह से थोड़ी वीक भी हुई है, लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह सेट है अब। तो गर्मी में ये है कि कोशिश करें जानवरों को जो है ना ORS लाजमी एक आधी दफ़ा दे दें हफ्ते में। और उसके अलावा जो है, आयशा इधर आ जाओ, ORS दें इनको, साथ में अगर शक्कर वाला पानी ये दे सकते हैं वो दें। इस तरह की चीज़ें जो है इनको देते रहें, ताकि जो है ना पानी ज़्यादा पिएँ और गर्मी से बचे रहें। चलें जी, ये छोटी सी एक वीडियो थी, ठीक है जी, इस बकरी के ऊपर। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। दुआ करें अल्लाह कुर्बानी हमारी कबूल करे, और आगे फिर इंशाल्लाह जो भी होगा आप लोगों के साथ शेयर करते रहेंगे। तो दुआओं में याद रखें, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।